إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري پیارے ناظرین بہت دنوں کے بعد آپ لوگوں سے ویڈیو کے ذریعے سے ملاقات ہو رہی ہے امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ باخیر ہوں گے اور میں بھی اللہ کا رحم و کرم سے بہت اچھا ہوں آج کا میرا موضوع یہ ہے کہ ہم کتنے نمبر کے مسلمان ہوں تھوڑا غور سے آپ ویڈیو کو دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں یہ قرآن کریم جو ہے اللہ تعالیٰ نے یوں ہی ہمیں اور آپ کو نہیں دیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے تمام امتوں سے امت محمدیہ کو منتخب کیا پسند کیا چوائس کیا اب ہم کتنے نمبر کا مسلمان ہوں آپ آیت کریمہ کو سمجھیں بغور سنیں اور اسی آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کا کوالٹی کو بیان کیا ہے کلر کو بیان کیا ہے آئیے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا اے میرے پیارے بندو میں نے قرآن کریم جیسی کتاب کو دینے کے لیے میں نے اپنے خاص بندوں کو چن لیا انتخاب کر لیا چوائس کر لیا میرے پیارے ساتھیوں آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اگر اللہ چاہتا تو قرآن موسیٰ علیہ السلام کے امتوں پر بھی نازل کر سکتا تھا دیگر نبیوں کے امت پر بھی نازل کر سکتا تھا لیکن اللہ خود فرما رہا ہے اے میرے پیارے بندو میں نے اپنے کلام مقدس کو دینے کے لیے اپنے خاص بندوں کو چناؤ کر لیا پسند کر لیا یعنی قرآن دینے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتوں کو میں نے پسند کر لیا ہمیں چنا اللہ تعالیٰ نے اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ میرا پسند کیا ہوا بندوں میں میرا چنا ہوا بندوں میں آنے والے قیامت تک میں تین کلر کے بندے بن جائیں گے وبھاگ ہو جائیں گے آپس میں تین کلر میں بٹ جائیں گے پہلا نمبر کلر کو اللہ نے بیان کیا فمنہم ظالم لنفسہ اے میرے پیارے بندوں میں نے جن بندوں کو قرآن دینے کے لیے پسند کیا قرآن دینے کے لیے میں نے چناؤ کیا ان میں سے پہلا کلر کا بندہ ایسے ہوگا جو زندگی بھر وہ اپنے نفس پر ظلم کرے گا یعنی گناہ کرے گا کبھی بھی نیکی کا کام نہیں کرے گا مطلب یہ ہوا اس کلر کا مسلمان آج دور حاضرہ میں میں اور آپ نہیں ہوں پہلا کلر وہ صرف گناہ کرے گا لیکن ان میں سے میں نہیں ہوں گرچہ نماز نہیں پڑھتا ہوں گرچہ میں شرابی ہوں رشوت خور ہوں سود خور ہوں لیکن کبھی تو میں نیکی کر ہی لیتا ہوں ایک مہینہ روزہ رکھ لیتا ہوں ہفتہ میں جمعہ پڑھ لیتا ہوں جنازہ کی نماز پڑھ لیتا ہوں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ کبھی نیکی کرے گا ہی نہیں معلوم ہوا کہ پہلا نمبر کا مسلمان میں اور آپ نہیں ہوں دوسرا چلیے اللہ فرماتا ہے وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد اور اللہ فرماتا ہے اے میرے بندوں میں نے قرآن دینے کے لیے جس کو چوائس کیا پسند کیا انہی میں سے دوسرا کلر کا میرا بندہ ایسے ہوگا وہ زندگی میں کبھی نیکی کرے گا تو کبھی گناہ کرے گا
मेरे प्यारे भाइयों, आज दूसरा कलर का मुसलमान मैं और आप हूँ। मैं दो नंबर मुसलमान हूँ, क्योंकि नेकी भी कर लेता हूँ फिर गुना भी कर लेता हूँ। जुमा की नमाज मैंने पढ़ लिया, एक हफ्ता की नमाज को मैंने छोड़ दिया। जुमा पढ़ाने की क्या, एक हफ्ता नमाज को मैंने तर्क किया, मैं गुनाह किया। मेरे समाज के नौजवान बेटों सुनो, तुमने जुमा की नमाज तो पढ़ लिया, फिर भी तुम मोबाइल के अंदर फ्री फायर खेल रहे हो, फिर भी तुम पबजी खेल रहे हो, गलत पिक्चरें देख रहे हो, इधर नेकी भी कर रहा है उधर गुनाह भी कर रहा है। मेरे बहुत साथी मिलेंगे नमाज पढ़ता है और मोबाइल के जरिए से वो जुए भी खेल रहा है, वो ताश का अड्डा भी मोबाइल में जमा रहा है। तो मैं और आप नेकी भी कर रहा हूँ गुनाह भी कर रहा हूँ। मेरे प्यारे साथियों, असर की नमाज के बाद चाय दुकान में ज़्यादातर नमाजियों को आपको देखते हुए नजर आएंगे। ये नमाजी लोग नमाज पढ़े, नेकी का काम किए और चाय की दुकान में नंगी तस्वीर वाले फिल्म देख रहे हैं, ये गुनाह कर रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, तो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे नज़र में तुम में से सबसे अच्छा इंसान कौन है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, मेरे नज़र में वो सबसे अफजल वाला इंसान है जिसने कुरान को पढ़ने सीखा हो और दूसरे को सिखलाया हो। मेरे प्यारे भाइयों, आज कुरान से हमें मोहब्बत नहीं, कुरान से आज हमें हमारा दिल लगी नहीं है, इसलिए तो ये हाल हो रहा है। इस मोबाइल के जरिए से एक नमाजी हो एक मौलवी हो लाखों गुना को अंजाम दे रहा है, खासकर मुसलमान की लड़कियों को देखा जाए, आज कुरान से मोहब्बत नहीं है। इन मोबाइल के जरिए से आज देखा जाए तो अपने ईमान पर कंप्रोमाइज कर रही है, तौहीद पर कंप्रोमाइज कर रही है, इस्लाम को छोड़कर मुर्तद बन रही है। अरे वो मोबाइल में पबजी खेलने वालों, अरे वो मोबाइल में फ्री फायर खेलने वालों, और फेसबुक में अपनी महबूबा को पसंद करने वालों, व्हाट्सएप में बातें करने वालों, सुनो अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर फरमाया, वा इन्ना अलैकुम लहाफिजीन किरामन कातिबीन, ओ मेरे बंदो तुम्हारे साथ में मैंने अपने सीसी कैमरा लगा रखा हूँ, तुम कोई भी गुनाह अंजाम दो मेरा कैमरा के अंदर अपलोड हो जाएगा। मेरे नौजवानों, रात के 12 बजे जब अपनी महबूबा से बातें कर रहे हो, महबूबा कहती है थोड़ा जोर से बोलो आवाज नहीं आ रही है, तो ये कहते हैं घर में अब्बू जगे हैं अम्मी जगी हैं। अरे ओ आज मौजूदा दौर के नौजवान बेटो नौजवान भाइयों, तुम पूरी दुनिया के नजर में पर्दा डाल सकते हो, लेकिन अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे बंदो मैंने तुझे बड़ा प्यार से चुनाव किया था कुरान को देने के लिए, आज कुरान से कोसों दूर भागा हुआ है। आज देखा जाए कुरान से अगर मोहब्बत होती तो एक कलीमा पढ़ने वाली बेटी पाकिस्तान छोड़कर इंडिया में आकर अपने इस्लाम से कंप्रोमाइज नहीं करती, अपने ईमान का सौदा ना करती और मुर्तद ना बनती। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे साथियों, कुरान अल्लाह ताला ने देने के लिए बड़ा इच्छा से चुनाव किया था, पसंद किया था, और उन्हीं में से अल्लाह ताला फरमाता है कि तीन भाग में बंटवारा हो जाएगा। तो ये दो किस्म हुए, और तीसरा किस्म अल्लाह फरमाते हैं वसाबिकुम बिल खैरात, तीसरा कलर का मेरा बंदा होगा जो जिंदगी भर वो सिर्फ नेकी ही नेकी करेगा। वो दौर गया, आज वो दौर नहीं है, वो सहाबियों का दौर था, वो तबे ताबईन का दौर था, वो वली अल्लाह का दौर था। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ने कुरान दिया है और देने के लिए हमें और आपको मुंतखब किया, तो हमें चाहिए कि कुरान की तालीम हासिल करें और दूसरों तक पहुंचाएं। जिसके अंदर कुरान होगा वो कभी भी अपना ईमान पर सौदा नहीं करेगा, अपने ईमान पर कंप्रोमाइज नहीं करेगा। जैसे आज मौजूदा दौर में मेरी बेटियों को देखा जाए कि वो मोबाइल में अपना दुल्हा पसंद कर लेती है, मेरे जवान बेटों को देखा जाए फेसबुक चला चला कर आज माँ बाप के लिए काम आसान कर दिया है कि आप उस लड़का के लिए बीवी तलाश करने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमें
तमाम उम्मत मुस्लिमा को ऐ अल्लाह तू कुरान की मोहब्बत अता फरमा और कुरान पर अमल करने वाला बना। ऐ अल्लाह तू सिर्फ हमें अपनी ज़िंदगी में नेक काम करने की तौफीक अता फरमा। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए जो कुरान पढ़ेगा उसका ईमान चार्ज होगा, ईमान के अंदर ताजगी पैदा होगी। कुरान पढ़ना और कुरान समझना, मेरे प्यारे साथियों आज कुरान से हम कोसों दूर हूँ, जब मैं दूर भागा हूँ तो मेरा औलाद कुरान सीखने का शौक़ और जज्बा कैसे जाहिर करेगा। मेरे प्यारे साथियों, हम अल्लाह से कैसे डरे ये कुरान हमें बतला रहा है। हम कैसे हलाल खाएंगे कुरान बताने के लिए तैयार है। मेरे प्यारे भाइयों, आज दुनिया के अंदर जो सीसी कैमरा आपको नजर आता है, बड़े बड़े कारखानों में, बैंकों में नजर आता है, और मान कर चलो आपके समाज में कितना बड़ा भी चोर हो, कितना बड़ा भी डाका डालने वाला हो, महारत रखता हो, लेकिन ऐसे इंसान ऐसे फैक्ट्रियों में, ऐसे बैंकों में जब पहुंच जाता है और वहां एक लाइन में लिखा जब दिखाई देता है, ऐ प्यारे ग्राहकों इस वक्त तुम सीसी कैमरे के अंडर में हो, निगरानी में हो, वहां डर जाता है। मेरे प्यारे भाइयों, इंसान का बना हुआ सीसी कैमरे से डरने वालों, तुम डरते हो। और दुनिया का सीसी कैमरे का क्या हैसियत है, क्या औकात है? अगर लाइट भाग जाए तो दुनिया में जी भर कर चोरी करो, जी भर कर शराब नोशी करो, जेना करो, दुनिया का सीसी कैमरा आपका करतूतों को अपलोड नहीं कर पाएगा। ये कैमरा कभी बिगड़ सकता है। एक कैमरा खराब होने से आपकी जिंदगी का करतूत डिलीट भी हो सकता है। अल्लाह ताला फरमाता है, وَإِنَّا عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ। अल्लाह खिताब कर रहा है, ऐ इंसानों के बना हुआ सीसी कैमरे से डरने वालों, ऐ दुनिया का कैमरे से डरने वालों, तुम्हें याद है मैं तुम्हारा पालनहार, जिस दिन तुम्हारी माँ का पेट से जमीन पर तुम्हें मैंने रखा, उसी दिन से लेकर मौत के दिन के लिए मैंने तुम्हारे गर्दनों में दो सीसी कैमरा लगा रखा हूँ। और मेरा कैमरा का पावर ये है, मेरा कैमरा का हैसियत ये है, दुनिया की कैमरा लाइट ना रहे तो रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा, ये कभी बिगड़ भी सकता है। अल्लाह फरमाता है, लाइट रहे या ना रहे, तुम्हारी जिंदगी का पल पल का रिकॉर्ड मेरा कैमरा कर रहा है। अल्लाह फरमाता है, सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि जमीन का 10 गज नीचे भी जाओ और जाओ तुम गुनाह अंजाम दो, मेरा कैमरा तुम्हारा पीछा करता रहेगा। मेरे प्यारे भाइयों, ये 2 दिन की जिंदगी है, कयामत के दिन अल्लाह के सामने हमें और आपको खड़ा होना पड़ेगा। अल्लाह ताला कयामत के दिन जब हमारे हाथों में हमारे 60 साल 70 साल 40 साल की जिंदगी का नामा आमाल डायरी जब हमें थमा देंगे, अल्लाह कहेंगे ऐ मेरे बंदा तेरा 60 साल का जिंदगी का रिकॉर्ड है, तेरा 70 साल का जिंदगी का रिजल्ट पढ़ ले। जब इंसान पढ़ेगा, मेरे अजीज साथियों, मेरे नौजवानों, तुम अपनी जवानी को बर्बाद ना करो, तुम अपनी जिंदगी को बर्बाद ना करो। इंसान जब पढ़ेगा और देखेगा कि मैंने दुनिया में ये गुनाह तो बराए टाइम कटाने के लिए मैंने किया था। आज समाज में कोई लड़का को कहा जाए कि व्हाट्सएप से तुम किससे बातें कर रहे हो, जब ये पकड़ा जाता है तो कहता है ये मेरी खालाजाद बहन है, ये मेरी चचाजाद बहन है, इसलिए टाइम पास कर रहा हूँ, कुछ गलत नहीं कर रहा हूँ। एक नौजवान रात को 12 बजे घर में जब पैक हो जाता है, कान में हेडफोन लगाकर अपनी महबूबा से बातें कर रहा है और ऐसी ऐसी बातें करता है, कहता है ऐ मेरी महबूबा, ऐ मेरी जिंदगी की संगनी, तुम इसी वक्त अपने जिस्म का नंगा तस्वीर भेजो। ये लड़की बार बार रिक्वेस्ट करती है, इल्तिजा करती है, ऐ मेरे प्यारे इतनी गंदी तस्वीर मैं कैसे भेजूं? ये लड़का प्रेशर देकर कहता है, अगर तुम अपनी नंगी बदन की
तस्वीर ना भेजो तो आज के बाद तुम्हारे साथ में मेरा कोई रिश्ता ना रहेगा। ऐ मेरे प्यारे बेटो, तुम सोच रहे हो मेरी अम्मी नहीं जान रही है, अब्बा नहीं जान रहा है, पूरे समाज से छुप रहे हो, लेकिन अल्लाह तुम्हें खबरदार कर रहा है। तुम्हारे साथ में मेरा सीसी कैमरा लगा हुआ है और कयामत के दिन वो नामा अमाल में पड़ेगा, अफसोस करेगा। इसलिए नौजवानों, आज की वीडियो देखकर तुम अपने जिंदगी को बर्बाद ना करो, क्योंकि इस्लाम ने शादी करने से पहले कोई लव लेटर देने का इजाजत नहीं दिया। शादी से पहले मोहब्बत का पैगाम देने के लिए इस्लाम तैयार नहीं है। ये सब कुछ शादी करने के बाद एक बीवी से तुम प्यार करो, मोहब्बत की जिंदगी गुजारो, शादी से पहले नहीं। मेरे प्यारे भाइयों, ये तुम्हारी हरकत जब नामा आमाल में देखेगा, कहेगा अय अल्लाह, मैंने तो फेसबुक चलाया था थोड़ा सा टाइम पास करने के लिए, ये कैसी डायरी है, ये कैसा फाइल है। अय अल्लाह, फेसबुक जैसे रिकॉर्ड और फेसबुक जैसे गुनाह को भी दर्ज कर लिया। अल्लाह ताला कहेगा, जैसी करनी वैसी भरनी। आए मेरे बंदा, आज के दिन जो तूने किया है वही तुम्हारे सामने पेश किया गया है, और मैं अल्लाह आज के दिन अपने बंदों पर जर्रा बराबर मैं जुल्म सितम नहीं करूँगा, ना इंसाफी नहीं करूँगा। इसलिए मेरे प्यारे नौजवानों, मेरे नौजवानों, तुम इस्लाम के करीम हो, इसलिए तुम्हें होना चाहिए हजरत बिलाल जैसे नौजवान, तुम्हें होना चाहिए हजरत खुबैब जैसे नौजवान। अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह मेरे समाज के नौजवान लड़कों को अय अल्लाह तो बिलाल जैसे जवान पैदा कर, अय अल्लाह मेरे समाज के नौजवानों को खुबैब जैसे बेटा बना। मेरे प्यारे भाइयों, इन्हीं चंद बातों पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता, अल्लाह से दुआ है। इलाहल आलमीन, कहने वाले, वीडियो देखने वाले और सुनने वाले को पूरा पूरा अमल करने की तौफीक अता फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।